Hello and welcome. Today we are going to start with our topic under the chapter Social Justice and Justice Just Distribution. One of the principles we have discussed in this chapter, that was equal treatment for equals. The second one was proportionate justice, means reward should be given on the basis of the efforts made by the individual, and recognition of the special needs, means those who are disadvantaged, those who are disabled, their needs should be recognized and they should be rewarded according to their special needs. So if we want to create a just society, the government must take all the laws and the policies, they are treating all the individuals in the fair manner. Ek nation or individual mein sabhi individual ko ek jaisa vyavhar milna chahiye, and the redistribution of the important resources of the society should be there, so that nobody should become rich and nobody should become poor. Some of the states of India, they have tried to distribute important resources like land in a fair manner, and our constitution also, they have abolished the practice of untouchability so that social equality can be maintained, social equality can be established, and the people to the lower classes, they can go to the temples, they can go to jobs, they can get easy jobs, and they can get basic necessities of waters. About those, they were deprived earlier. They were not getting proper drinking water, they were not having access to jobs, they were not allowed to go to the temples. So agar ek just society humne establish karni hai, to wo log jo deprived hain, they should get the level, they should reach at a level playing field so that they can compete with all others. So all the persons should be treated equally in the terms of laws and policies of the society, so that they can enjoy some basic equality of life conditions and opportunities. Wo log jo pichde reh gaye hain, उनको लाइफ कंडीशंस इक्वल लाइफ कंडीशंस उन्हें प्रोवाइड हो, इक्वल अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड हो, सो दैट इज व्हाई दे कैन इन दिस मैनर ओनली दे कैन रीच एट अ लेवल प्लेइंग फील्ड इन विच दे कैन कम्पीट विद अदर मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी. सो अलग अलग ओपिनियंस हैं एडुकेशन और जॉब्स को बांटने के बारे में. समटाइम्स द सोसाइटी becomes very very violent on some smaller issues of distribution of educational seats in the educational institutions, and regarding your employment also, employment or educational institutions mein seats ke accordingly bhi hum kafi zyada violent ho jate hain ki kyon reserved class ko diya ja raha hai. But we must consider that the persons who are giving reservation, they are not coming up to the level playing field, they are quite backward, they are deprived. So as a student of political science, you must calmly, in a calm manner, you should examine these issues to understand the principle of justice. Next we will discuss iska bahut hi acha answer John Rawl ne apni theory mein diya hai, that we are going to discuss. John Rawl, he was born in 1921 and died in 2002 at the age of 81. In his book Theory of Justice, A Theory of Justice was one of his famous book of this American philosopher, and he explains each and every point in a very systematic way, in a very easier way. And in the beginning he used to say that a man always prefer to live in a society in which he is equally treated and respected. वो कभी भी हर आदमी चाहता है कि मुझे equal respect मिले और किसी को भी privilege न मिले. So for that he explains a veil of ignorance, that was अज्ञान का आवरण. इसके लिए आपको example दिया जाता है. मान लो एक society में कुछ लोग रिच हैं, कुछ लोग पुअर हैं, कुछ वीक हैं, कुछ स्ट्रॉन्ग हैं. अगर हमें सोसाइटी में जस्टिस एस्टैब्लिश करना है, एक जस्ट सोसाइटी, वी वांट टू मेक अ जस्ट रूल एंड अ फेयर रूल, द ओनली वे वी कैन अप्लाई इज दैट वी डू नॉट नो विच पोजीशन वी वुड आवर सेल्स ऑक्युपाई इन दैट सोसाइटी.
अगर हमें जस्ट सोसाइटी की स्थापना करनी है, एस्टैब्लिशमेंट करनी है, देन वी वांट टू इन दैट सिचुएशन वन ओरिजिनल पोजीशन शुड बी गिवन टू अ पर्सन एंड ही शुड नॉट बी ही शुड हैव दैट वेल ऑफ इग्नोरेंस ऑन हिमसेल्फ. उसमें अपने आप को वो जो व्यक्ति कानून बना रहा है, जस्ट सोसाइटी की स्थापना कर रहा है, अगर एक रिच आदमी को हम लगाएंगे तो वो हमेशा ही रिच लोगों के इंटरेस्ट का ध्यान रखकर ही लॉ बनाएगा. अगर एक पुअर को लगाएंगे लॉ बनाने के लिए तो वो पुअर तबके का ध्यान रखकर ही लॉ बनाएगा. ऑन द अदर साइड वीक को बनाएंगे, स्ट्रॉन्ग को बनाएंगे, तो वो भी अपने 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 फैमिली मेम्बर्स का इंटरेस्ट को ध्यान में रखकर ही लॉ बनाएंगे. तो वेल ऑफ इग्नोरेंस के अंडर वी शुड नॉट बी द वर्क द ओरिजिनल पोजिशन. द जॉन रॉल गिव अस द प्रिंसिपल दिस थ्योरी दैट द ओरिजिनल पोजिशन शुड बी गिवन टू दैट पर्सन हु डू नॉट नो विच पोजिशन ही वुड आवर सेल्फ ऑक्यूपाई इन दैट सोसाइटी. उसे खुद नहीं पता कि वो किन के लिए कानून बना रहा है. फॉर एग्जाम्पल जो ट्रैफिक रूल्स थे वो भी वेल ऑफ इग्नोरेंस के अंडर ही बनाए गए. इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया पार्लियामेंट में बहुत सारे लीडर्स होते हैं, MPs होते हैं, ऑल ऑफ देम आफ्टर लॉन्ग डेलिबरेट डिस्कशन एंड डेलिबरेशन, लॉन्ग डिस्कशंस के बाद ही उन लीडर्स को नहीं पता होता कि वो अपने मेंबर्स के लिए लॉ बना रहे हैं. सो दैट इज़ वाई वैसा ही लॉ बनकर सामने आता है दैट विल बी फ्री फेयर एंड जस्ट टू ऑल ऑफ द इंडिविजुअल्स. सो जॉन रॉल की थ्योरी कहती है कि कॉन्स्टिट्यूशन में जो भी लॉ बनाया जाए वो सभी के लिए सेम हो, किसी भी व्यक्ति का प्रॉफिट ना देखा जाए, ना किसी का लॉस देखा जाए, ना ये देखा जाए कि ये मेरे ग्रुप को बिलोंग करता है, ना रिच लोगों के इंटरेस्ट का ध्यान रखा जाए, ना पुअर के, जबकि ट्रीटिंग ऑल द इंडिविजुअल्स एज इक्वल, एक तरह का फेयर लॉ बनाया जाए. और वेल ऑफ इग्नोरेंस का मतलब है कि एक तरह का हम पर्दा धारण कर लें, एक तरह की वॉल हो जाए. तो हमें ये नहीं पता कि हम एक डिसएडवांटेज ग्रुप के लिए लॉ बना रहे हैं, हम डिसेबल्ड बंदे के लिए बना रहे हैं, हम वुमेन सेक्शन के लिए बना रहे हैं, हम हैंडीकैप्ड के लिए बना रहे हैं. तो जो लॉ बनाया जाए that should be made under the veil of ignorance. The person who is making the law should have that veil of ignorance. Usko pata nahi hona chahiye ki wo kis group ke liye law bana raha hai. And in this situation only a law can be made in a just manner and a just society can be established in this way. To veil of ignorance ke John Rawl ki theory ke कौन कौन से एडवांटेजेस हैं. द फर्स्ट एडवांटेज इज दैट द सिस्टम ऑफ फेयर लॉज एंड पॉलिसीज, सभी लोगों के लिए एक जैसे लॉज और पॉलिसीज की एस्टैब्लिशमेंट होगी. एंड बेशक किसी भी पर्टिकुलर ग्रुप के साथ भेदभाव नहीं होगा, सभी लोगों के लिए एक जैसे ही लॉ, ना किसी गरीब के लिए, ना किसी अमीर के लिए, ना वीक के लिए, ना स्ट्रॉन्ग के लिए, जबकि सभी इंडिविजुअल्स के लिए एक जैसा ही लॉ पास किया जाएगा. ट्रैफिक रूल्स देखते हैं, वो आप वेल ऑफ इग्नोरेंस के अंडर एस्टैब्लिश बनाए गए थे. अब देख लो, अगर रेड लाइट को कोई क्रॉस करेगा तो ट्रैफिक पुलिसमैन फाइन करने के लिए कभी भी ये नहीं देखेगा कि वो जो पर्सन है जिसने रेड लाइट को ब्रेक किया है, रूल को ब्रेक किया है, ही बिलोंग्स टू अ रिच कम्युनिटी और अ पुअर ग्रुप, और ही इज अ वीक पर्सन और अ स्ट्रॉन्ग, ही इज अ वुमन और ही इज अ मेल मेंबर, ही बिलोंग्स टू अ अपर कास्ट और अ लोअर कास्ट. द रूल इज इक्वल टू ऑल. अगर किसी ने लॉ को ब्रेक किया है, रेड लाइट को ब्रेक किया है, देन ही विल हैव टू फेस द पनिशमेंट. सो द नेक्स्ट इज the policies they frame, the second advantage, the policies they frame will benefit the society as a whole. Sabhi logon ko jo policies veil of ignorance ke under jo constitution mein
लॉ बनाई जाएगी वो सभी मेंबर्स के लिए फ़ायदेमंद होगी, सभी को एक जैसा फ़ायदा पहुंचाएगी एंड इट विल बी दैट इज़ वाई इन द कॉन्स्टिट्यूशन ईच बिल इज़ डिस्कस्ड मैनी टाइम्स, लॉन्ग डिस्कशंस हैपन्स आर कंडक्टेड, लॉन्ग डिस्कशंस आर कंडक्टेड वाई बिकॉज उससे किन लोगों को बेनिफिट होगा ये देखा नहीं जाता, बिकॉज लीडर्स को ये नहीं पता होता कि कल को मेरे फैमिली मेंबर के अगेंस्ट ये लॉ खड़ा हो जाएगा या मेरे फैमिली मेंबर्स के फेवर में खड़ा होगा. सो दैट इज़ वाई वेल ऑफ इग्नोरेंस के अंडर जो पॉलिसीज बनती हैं, जो लॉज बनते हैं, उन पर लॉन्ग डिस्कशन होता है और बनाने वालों को, लीडर्स को ये नहीं पता होता कि इस लॉ का मेरे पर्टिकुलर ग्रुप पर क्या उसे बेनिफिट होगा और क्या इसे लॉस होगा. द थर्ड एडवांटेज ऑफ थ्योरी ऑफ जॉन रॉल्स थ्योरी ऑफ जस्टिस दैट इफ यू वांट टू मेक, इफ यू वांट टू एस्टैब्लिश अ जस्ट सोसाइटी इन दैट सिचुएशन द लॉ बाय द गवर्नमेंट विल बी इक्वली बेनिफिशियल फॉर बोथ द अपर एंड द लोअर क्लास ऑफ द सोसाइटी. सभी क्लासेस के लिए एक जैसा बेनिफिट जॉन रॉल की थ्योरी का आएगा, उससे सभी को बेनिफिट होगा. एंड द लास्ट एडवांटेज दैट इट वर्क्स, जॉन रॉल्स थ्योरी इट वर्क्स अकॉर्डिंग टू द रैशनल थिंकिंग. किसी भी लॉ को बनाने के बाद, बनाने से पहले उस पर रैशनली थिंक आउट किया जाता है और उसी तरह इम्पार्शली हम एक फेयर सोसाइटी की एस्टैब्लिशमेंट कर सकते हैं और इसी तरह सारे के सारे बेनिफिट्स और सारे के सारे बर्डन्स भी हम जस्ट सोसाइटी में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं. फॉर एग्जांपल द मैटर ऑफ रिजर्वेशन, व्हेन रिजर्वेशन वाज मेड द पीपल दोज हु वर डिस्कसिंग द लीडर्स ऑफ आवर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली दे वर डिस्कसिंग दिस थिंग दैट दे वर नॉट discussing according to their own caste. All of them, they agree that the persons, those who are deprived, those who are disadvantaged, they should get the benefit. And जैसे land reforms आए, उसमें land की redistribution की का पक्ष government के द्वारा रखा गया, तो उस समय जब reforms चलाए गए तो ये देखा नहीं गया कि जो जिन पर इनका नुकसान होगा वो मेरे फ्रेंड्स हैं, मेरे एनिमीज हैं. तो किसी भी लॉ को बनाने से पहले उस पर रैशनली थिंक किया जाता है अकॉर्डिंग टू जॉन रॉल्स ऑफ जस्टिस, जॉन रॉल्स थ्योरी ऑफ जस्टिस रैशनली थिंक किया जाता है और जिसके कारण ही हम इम्पार्शियल वे से सभी के सभी बेनिफिट्स और सभी के सभी जो पनिशमेंट्स हैं, बर्डन्स हैं, वो सोसाइटी में हम इम्पार्शियली डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं. This was all with the John Rawls theory. Thank you. Have a nice day.